हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल लॉजिकल टॉक में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने मार्को पोलो कंपनी का प्रोडक्ट लेकर आई हूं जिसका नाम है ज़ाइटस एस। यह दोस्तों ज़ाइटस एस है वो सिरप है जो कि शुगर फ्री सिरप है, यानी कि इसका जो मेन बेनिफिट है वो है कि ये डायबिटीज़ पेशेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव और अच्छा है क्योंकि ये शुगर फ्री सिरप है। दोस्तों, जो ज़ाइटस एस है ये कफ एक्सपेक्टोरेंट है। कफ एक्सपेक्टोरेंट मतलब जो आपके अंदर से कफ को निकाल फेंकता है उसको कफ एक्सपेक्टोरेंट कहते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं इसके बारे में बात करने वाली हूँ, तो इसके बारे में जानने के लिए मेरी वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो पसंद आए तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना ना भूलें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे दिए गए लाल बटन को दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, सबसे पहले इसके इंग्रेडिएंट की बात करेंगे दोस्तों, तो इसमें एम्ब्रोक्सिल HCl मिला हुआ है, ग्लूफेंसिन मिला हुआ है, टरब्यूटालीन सल्फेट है और मेंथॉल सिरप मिला हुआ है। इसमें साथ ही साथ इसका अमाउंट भी मेंशन है कि इसमें क्या क्या और कितना कितना अमाउंट मेंशन है। इसका कलर बात करें तो सनसेट येलो कलर है। डोजेज की बात करें दोस्तों, तो सुबह शाम इसको लेना रहता है, लेकिन अपने डॉक्टर की सलाह से इसका अमाउंट पूछ के लिए, क्योंकि सबके अकॉर्डिंग अलग अलग डोज रहती है। तो जैसा आपका डॉक्टर जितनी डोज बताए आपको उतना लेना है, क्योंकि ये शेड्यूल H की ड्रग है। इसको कूल और ड्राई प्रेस पे आप रखें दोस्तों। और इसमें जो अमाउंट, इसमें जो बॉटल आपके सामने है ये 100 ml की बॉटल है जिसकी MRP जो है 52 रुपये है। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो जनरली नोज़िया, वोमिटिंग, ब्लोटिंग, ये सारी इसके जनरल साइड इफ़ेक्ट है। अगर ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट फील हो तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो। में जल्दी फिर मिलूंगी एक नई वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। गुड बाय, टेक केयर।